शिवांगी मैम, ओवर टू यू। गुड इवनिंग एवरीवन, माय नेम इज शिवांगी शुक्ला एंड आई एम अ लीगल एडवाइजर टू द प्लेटफॉर्म ऑफ लॉ फॉयर। इट्स माय इमेंस प्लेजर टू कमेंस दिस वेबिनार अपॉन जुडिशरी एज अ करियर आफ्टर लॉ अंडर द गाइडेंस ऑफ आवर ऑनरेबल गेस्ट मिस सौम्या मिश्रा। Well, we are all aware that the role of judiciary is very crucial in a federal structural country like ours, and its role has even been amplified with the onset of the pandemic itself. The judiciary has played a proactive role in redressing all the problems of all the needy sections, be it providing the oxygen cylinders to the needy ones or resolving the dispute between the center and state over the vaccination issue, or even working out upon the redressal issues of migrant workers. Well, by this scenario and keeping this in mind, I would now request my colleague Rajasri Tripathi to kindly throw some light upon the platform of Lawfare. Over to you, Rajesh. Thank you, ma'am. Good evening, everyone. Thanks for joining us. I would like to tell what Lawfare exactly is. Lawfare is working in an association with law firm Reagan Associates. Lawfare consists of a team of law aspirants determined to find ways to make law simple to understand and easily accessible to all. We are a growing legal website focused on improving our collection of content and enhancing the forum experience. The Lawfare aims to become a platform for the sharing of ideas, opinions, views, updates, and content on the legal system. The platform primarily focuses on the Indian legal system. It is an attempt to connect the youth out there who aspire to gain knowledge and who like to frame an opinion. Besides this, those who are not aware about us, I would like to highlight on three main areas on which Lawfare is currently working on. Number one, we pledge to provide our readers with unfiltered news and articles to understand and comprehend various concepts of law. Number two, we are aiming for CLAT aspirants for the year 2022, as we are already a media partner of various institutions. And we are already in a process of affiliating as a media partner with some more institutes offering legal courses. For this purpose, our PR team is reaching out to various schools of Lucknow and Kanpur. They are approaching students by organizing various events and competitions. Also, we will provide them online courses as well as doubt-solving sessions. Number three, Lawfare is in a process of creating online platform to offer certification courses to everyone. We have collaborated with faculties of various law colleges across the country who are helping us in designing various course modules. As we all know, research is the backbone of legal industry. Our aim is to provide certification courses in such a way that it enhances research skills along with practical ability of young and aspiring lawyers. Thank you. That's my part. Now, I would like to request Shruti to make a welcome speech. Thank you so much. Good evening. Dear future generation, do you also want to figure out what to pursue further in law, or do you want to start your career in judiciary? Lawfare presents a webinar on judiciary as a career in law. The webinar will be moderated by Manjari ma'am, who has been a gold medalist in jurisprudence and labor law. She has also achieved the Chancellor Bronze Medal. She has done a LLB from Lucknow University. She has qualified UGC NET. This webinar will be under the guidance of our respected chief guest, Soumya Mishra ma'am, who has achieved 34 rank in UPPCSJ. She has done an LLB from Amity University, Lucknow. So without any further delay, I would like to hand over to Manjari ma'am and Soumya Mishra ma'am. Ma'am, please on your camera. A very good evening to all of you. Ma'am, welcome to the platform of Lawfare. I, Manjari Singh, is going to be moderator of the interview with Soumya ma'am, which gives me an immense pleasure that I got the opportunity to get interact with the person whose hard work and journey is an inspiration to many. Securing a rank within 50 is undoubtedly a big achievement. I know the viewers are eagerly waiting for the interview, so without wasting time, I would like to start with this. Also, the viewers may ask queries in the chat box, which will be taken up after this. So let's get it started. So ma'am, what do you think about judiciary as a career after law? Why is it better than other options in the field of law? First of all, thank you Manjari and the team for having me here. And a BA
कोविड सिचुएशन चल रहा है तो आई होप एवरीबॉडी इज सेफ एंड इट इज अ वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन दैट वी आर गोइंग थ्रू सो जस्ट बी काइंड एंड हेल्प अदर्स सो एज हैज ऑलरेडी बीन टोल्ड बाय मंजरी आई एम सौम्या मिश्रा एंड आज मैं यहाँ पे हूँ आप सबके साथ टू शेयर माय पार्ट ऑफ द स्टोरी एंड टू हेल्प यू आउट विद एनी ऑफ द डाउट्स और क्वेश्चंस इफ यू हैव इफ एनी सो दैट रिगार्डिंग जुडिशरी by regarding judiciary as a career so Manjari can you please go through the question once yes ma'am sure what do you think about judiciary as a career after law why is it better than other options in the field of law okay see after completing law after doing graduation we have got many options for example a person can go for becoming legal advisor or can join any corporate firm or go for UPSC or go for teaching whatever situations be but it is a choice which you have to make first in your mind that you have to pursue judiciary I am not here to tell ki judiciary agar aap judiciary ko join karte hain to baki ke jo opportunities hain they are inferior or superior to judiciary anyhow no I'm not here to tell that but I'm here to tell the perks of joining judiciary as a career is a very dignified and a honorable job it is full of respect and the best part is that you can have this respect and you can have this dignity with some effort hard work and consistency that's it It is not a Herculean job to be a part of judiciary. Bas, what you need to do is you just have to be disciplined and consistent. And then your life is going to be a big change and a big miracle. Okay, thank you, ma'am. Next question is, so how does it feel to finally be at a place which you have dreamt for? Okay. Before dealing with this question, I would first like to tell something about myself. I have been brought up in a family where my father was a public servant, so government servant, and my mother was she is a house manager. So both of these persons, they are the architects of my life. So I always aspired to be like my father. I always wanted to go out and work like him. So it was the choice that I had in me. Since my childhood, I would say this that I had this in me since my childhood that I wanted to become something. I wanted to contribute to the society in some or the other way, and that I knew ki wo army join karne se nahi hoga ya fir if I join some NGO wo usse nahi hoga because ye meri choice thi. Sabki choice different ho sakti hai. I'm not saying that joining army or going for teaching or working with NGO. It is not contributing to the society. Yes, it is. But आपकी personal choice होती है. वैसे ही क्योंकि मैं अपने पापा को देख करके बड़ी हुई थी हमेशा से, तो मेरी ये personal choice थी कि मुझे एक public service करनी है. And the mode of the public service would be the joining the government. So मेरा बचपन से ही ये aim था कि मुझे government servant बनना है. So So I had this dream with me ki mujhe banna hai government servant. So now I feel very satisfied. I feel like I am financially independent now, and it is an amazing job and it has been an amazing journey for me as well. Okay, ma'am. Means you what you have done for you have finally achieved it and you are satisfied with your job fully. Okay, so what was your reaction after the result? Did you expect it such a good rank? No, I never expected such rank. I never expected that. See, it is like aapko kaam karna hai. You have to put in your hard work, and just you don't have to wait for the result. It will automatically come to you. So मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मेरी ये 34 रैंक आएगी बिकॉज आई हैड अ लॉट ऑफ स्ट्रगल इन बिटवीन फ्रॉम मेंस टिल इंटरव्यू आई हैड अ स्ट्रगल एंड आई वाज गोइंग थ्रू टू मेनी टर्बुलेंस इन माय लाइफ एट दैट टाइम बट इट इज सेड दैट आपका हार्ड वर्क इट नेवर गोज इन टू वेस्ट सो दैट इज हाउ द हार्ड वर्क पेड ऑफ एंड आई नेवर एक्सपेक्टेड दिस रैंक बट
Yes, it feels amazingly good to be having such a good rank. And also, what do you think that which part of the exam, like pre-mains and interview, although pre-K number calculation jo wo add nahi hote hain, but what do you think, which stage has made you to achieve this rank? I would say that it is the mains exam which helped me out to achieve this rank. See, pre ke number add nahi hote hain, ye sabko pata hai. Aur interview mein you have got a range of 100 marks. जिसमें yes. आपको मिनिमम फिक्स है, आपका मैक्सिमम फिक्स है, एंड यू विल वेरी समवेयर बिटवीन 50 मार्क्स, राइट? बट इट इज द मार्क्स ऑफ मेंस एग्जाम व्हिच मैटर्स द मोस्ट. इट इफ यू अचीव गुड मार्क्स इन मेंस, दैट इट इज वेरी अंडरस्टैंडेबल दैट यू विल अचीव अ गुड रैंक. बट अगर आपके मार्क्स मेंस में कम आते हैं एंड यू समहाउ परफॉर्म वेल इन इंटरव्यू एज वेल, तो भी आपकी रैंक का वो रहता है कि आपकी रैंक का क्लियर नहीं होता है. बट हाँ, इफ यू हैव गुड अचीव अ बेटर मार्क्स इन मेंस, तो इट इज इनकम्बेंट कि आपको पास तो करना ही है, वेदर विद अ गुड रैंक और नॉट, बट आप पास तो कर ही जाएंगे, बिकॉज इंटरव्यू के मार्क्स बहुत ज्यादा मैटर नहीं करते इन द एंड. ओके, सो व्हेन डिड यू डिसाइड टू टेक जुडिशरी एज योर करियर? सी, एज आई टोल्ड दैट आई हैड दिस थिंग इन मी दैट आई विल गो फॉर गवर्नमेंट सर्विस. So after completing my 12th, I was very confused whether to go for engineering or law, because the wave was going for engineering at that time. So I was also like, all my friends are going into engineering, let me also go there, and I have to make a career in government services. I'll somehow do it by taking law or by taking engineering. But then my father said that no, law, you should pursue law. We have many lawyers in my family, but there was never a judge in our family. So my father said, you go for law. So that's how after 12, I decided that I'll go for law. Okay, means you were having law in your background. Yes. Every one of my relatives, they some or the other, where they are into the legal profession, but none of them were there as a judge in our family. So that's how. And you also prepared for UPSC, no? Yes. So how did your UPSC preparation help in your judiciary preparation? It has proved to be a miracle. Like I did not think that I'll be the judge. As I said, I wanted to be a public servant. So it could have been UPSC or clearing some pieces exam as well. But then with this dream, I went to Delhi and I took 1 year coaching for GS. And I had that I have to clear some exam. So there I studied GS for very thoroughly and very religiously. And because this, if you remember, when I had my exam in 2018, so as the prelims results were declared, after a gap of 25 days, we had the mains exam. So there was not much time to prepare for mains. And since I had completed my graduation in 2016, therefore after that I didn't focus on law. So I started focusing on law at that time. I completely left the GS part, and without even revising the GS, I took the mains exam, and I got pretty good marks in mains and GS because I had done that. I had studied that religiously during my UPSC preparation coaching. So it has helped me like anything in completing this exam. Means that, yeah, is also that knowledge, it is said that the knowledge never goes into a waste. Yes, so this is how it happened, and it has helped, it has proven that it has helped me. Yes, GS is also the reason behind your good rank. Yes, it is. Oh, okay. So let me tell the viewers that ma'am has also written judiciary mains. But because she was selected in UP judiciary, she didn't went for interview. Okay, Bihar. So ma'am, how was your Bihar judiciary experience? Bihar judiciary? Yes. Bihar judiciary was a very different experience from this, because I had a lot of time for preparing for mains in Bihar judiciary. And the second thing, I was also having, I had already taken the UP PSSJ exam at that time, so I had a knowledge that how the mains exam is going to be conducted in Bihar.
बिहार में क्या होता है कि आपका जीएस और जनरल साइंस, इंग्लिश और जनरल साइंस वहां पे बहुत फोकस करते हैं, जनरल साइंस पे बेसिकली. सो आई हैड अ बिट स्ट्रगल विद जनरल साइंस, बट देन इट वाज वेरी नाइस राइटिंग द मेंस एग्जाम एंड आई अचीव्ड क्वाइट अ गुड मार्क्स ओवर देयर एज वेल इन मेंस. So students are majorly worried about the GS part. So yes. Please suggest us the best way to deal with it. See, the best way that, first of all, that we don't focus on GS very much. Since childhood, see, GS is what we are taught from class 1 to class 10. Yes. But at that time, nobody is that serious that I have to prepare for some exam. So I will keep learning GS since the childhood. So, इसमें क्या होता है कि जीएस को प्रिपेयर करने के लिए आपको आपको फोकस करना होगा पर्टिकुलरली ऑन जीएस. फॉर एग्जाम्पल, सी, दिस इज अ कोविड सिचुएशन गोइंग ऑन राइट नाउ एंड इट इज द बेस्ट टाइम टू इनकैश दिस अपॉर्चुनिटी. जैसे कि अभी आपकी एग्जाम्स हो नहीं रहे हैं बिकॉज ऑफ कोविड, सो आप जीएस पे आराम से फोकस कर सकते हैं इस टाइम पर. और जीएस में फोकस करने के लिए आई वुड सजेस्ट दैट गो फॉर एनसीईआरटी. जैसे एनसीईआरटी आर द वेदास, आप ये जस्ट स्टिक टू एनसीईआरटीज एंड कंप्लीट ऑल द एनसीईआरटीज बिफोर अपीयरिंग फॉर एनी एग्जाम, बी इट जुडिशरी, बी इट पीसीएस और एनी एग्जाम, जस्ट कंप्लीट द एनसीईआरटी फर्स्ट. फॉर एग्जांपल, पीपल टेक द हेल्प ऑफ लूसेंट और सम अदर बुक्स. फॉर एग्जांपल, आई एम नॉट क्रिटिसाइजिंग दोज बुक्स, नो आई एम नॉट डूइंग दैट, बट वट हैव आई डन इन माई जर्नी इज आई जस्ट स्टक टू द एनसीईआरटी थिंग. And it has helped me, it has cleared my basics and it has helped me without even revising. At times I took the exams and it has proved that yes, there is something in NCERT. Yes, ma'am. Obviously, because हर इंसान का अपना अपना तरीका होता है. किसी को NCERT thoroughly, क्योंकि NCERT explains everything thoroughly. And Lucent is something which you have learned. So it is not essential that every mantra works for everyone. Yes, it is. But see, this Lucent में क्या होता है कि they will tell you the points and they don't tell you the connection between those points. What NCERT does is it relates, it connects the dots, it fills the gaps which is there in between those two points. That is how the NCERT works and it is how that you get the clarity in your mind. जैसे जो भी concept है वो आप पढ़ तो आप Lucent से भी लोगे, आप you will memorize it, you will remember it, but फिर you tend to forget. You tend to forget, but if you know the story behind that, then it is very difficult and it is a very rare chance that you forget those concepts. So I prefer NCERT, but सबकी जैसे सबकी अपनी choice होती है, तो whatever anybody chooses. But ma'am, it is said that for Bihar Judiciary, for the GS part, Lucent is best. So is it so? Lucent is best because Lucent gives you the factual information. Too many factual information is there in Lucent. See, NCERT will form the basic. आपको कितना ornamental, अपने आपको कितना ornamentally अपने आपको glow करना है. For example, if you put the foundation, उसके बाद आपको कितना आपको glow करना है, उसके लिए आप अलग अलग चीजें put करते हो, but the base is the foundation, right? So this is how Lucent works. ये आपको बहुत सारे factual information दे देगी. बट वही है ना, मैं आपको वही बोल रही हूँ बार बार कि आप फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन को याद करना इट इज नॉट इजी फॉर ईच एंड एवरीबॉडी. किसी की मेमोराइजिंग पावर अच्छी होती है, किसी की अच्छी नहीं होती है. तो जिनकी अच्छी होती है वो तो चलो ठीक है, दे गेट थ्रू दिस, दे गेट थ्रू Lucent. बट जिनकी मेमोराइजिंग पावर अच्छी नहीं होती, देन यू हैव टू मेक अ बेस एंड देन गो फॉर Lucent. देन इट विल बी मोर बेनिफिशियल टू यू. आई एम नॉट डिनाइंग कि आप Lucent मत पढ़ो, आई एम नॉट सेइंग दैट. आई एम सेइंग दैट build a base first and then go for Lucent. Okay, ma'am. So how much time did it take to complete the major subjects of judiciary? What should be the strategy behind that? Like the core subjects which comes in prelims and they are also in mains part. See, कोई time तो नहीं बता सकता क्योंकि everybody has got his own ability. कोई time तो as such नहीं बता सकता कि हाँ इतने से इतने करेंगे तो ये mains हो जाएगा. लेकिन जस्ट एज आई टोल्ड यू दैट आई हैड दिस सिंस आई जॉइंड लॉ, आई हैड दिस दैट आई हैव टू टेक द एग्जाम्स, आई हैव टू टेक द जुडिशियरी एग्जाम्स. सो आई यूज्ड टू मेक माय नोट्स ओवर देयर इन कॉलेज एज वेल. आई यूज्ड टू मेक माय नोट्स. फॉर एग्जांपल, जैसे कि जो
टॉट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, जो बेसिक सब्जेक्ट्स होते हैं, आई यूज टू फोकस अलॉट ऑन देम. एंड वन मंथ बिफोर द एग्जाम्स आई यूज टू टेक टू थ्री बुक्स फ्रॉम द लाइब्रेरी एंड मेक माई ओन नोट्स सो दैट इट प्रूव्स टू मी बेनिफिशियल एट द टाइम ऑफ द सेमेस्टर एग्जाम्स. And as well, I had this that it will help me in my judiciary exam as well. So, मैंने तो इसे law के time से ही अपना थोड़ा-थोड़ा notes बनाना शुरू कर दिया था, and they have proved magical to me now. Okay, so you did all these things by self-study or you took any coaching? No, I did everything for myself. I did everything by my self-study. Law की मैंने कोई coaching नहीं की थी. Okay. But there are two, three people though they guided me through this journey. मेरे एक तो सर थे, तो मैं उनसे पूछती रहती थी जिससे because I had some doubts in my mind, तो मैं वो चीजें किससे clear करूँ, तो मैं उनसे पूछती रहती थी. तो at every time I had the doubt, they cleared that. और तक इससे क्या हुआ कि मेरी journey कभी stop नहीं हुई. It was an ongoing journey. Because as I told you that I had very limited time for preparing for mains, and mains is the main criteria जिससे आपकी rank या फिर आपका selection depend करता है. So mains को आपको अच्छा करना था, तो उसके लिए I had the guidance of 2-3 people in my life, जिनकी वजह से मुझे mains में बहुत help मिली थी. I did not know since it was my first attempt, I did not know how to go about the answers. So they taught me and बहुत तो चला गया ऐसे ही. Okay. So what should be the approach towards prelims? Prelims. Yes. Prelims का तो basic approach है, just stick to BELACS. BELACS आपको याद होनी चाहिए. It should be on your tips. For example, अगर हम लोग इसे पूछें, मैं आपसे पूछें ABCD, आप मुझे ABCD सुनाओ, दे आप बिना without taking even a second you will take the flow. बट ऐसे बेरैक्स होने चाहिए. बेरैक्स में जितने भी सेक्शन हैं आपको टिप्स पे होने चाहिए. जैसे आपसे कोई भी कुछ पूछे, जस्ट टेल द सेक्शन राइट नाउ राइट देयर. ऐसे होना चाहिए आपका प्रीलिम्स के लिए. और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, फॉर एग्जाम्पल आई हैड दिस ओपी त्रिपाठी विद मी. ओपी त्रिपाठी आई सॉर्ड ओपी त्रिपाठी लाइक एनी थिंग. और भी अब तो बहुत बुक्स ऐसे घटना चक्र है फॉर हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स, और प्रतियोगिता दर्पण भी है, उसमें भी हेल्प करता है आपको. तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो लगाने ही है. अगर इफ यू आर फोकसिंग ऑन यूपी, इट डजंट मीन दैट यू नीड टू गो फॉर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स ओनली ऑफ यूपी. इट इज नॉट दैट. गो फॉर अदर स्टेट्स एज वेल, क्योंकि दूसरे ऐसे करते हैं क्वेश्चन उठा उठा करके दे देते हैं इस स्टेट में भी. तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स आप लगा डालिए, तो दैट इज मोर देन एनफ फॉर प्रीलिम्स. Also, we have seen the change pattern of UP in 2018 exam. Yes, so, there was a negative mark introduced at that time. And also the form of nature of questions was also Yes. So, na, aap, hamesha aapko prepare hona padega. You never know what is going to come to you. Aapko uske liye apne aapko aur pehle se prepare karke rakhna padega. And if you focus only for UP, to aap utne zyada achche se prepare nahi ho payenge. But agar aap dusre states ka bhi पैटर्न देखते हैं, दूसरे स्टेट्स को भी फॉलो करते हैं, उनके क्वेश्चंस भी लगाते हैं, तो इट विल हेल्प यू विद दैट. ओके, सो हाउ टू गो अबाउट मेंस एंड इंटरव्यू. मेंस एंड इंटरव्यू, सी मेंस एंड इंटरव्यू, दीस आर द टू स्टेजेस व्हिच फिक्स योर सिलेक्शन फर्स्ट ऑफ ऑल एंड देन दे फिक्स योर रैंक एज वेल. सो हाँ, तो दे फिक्स योर सिलेक्शन एंड दे फिक्स योर रैंक एज वेल. फॉर मींस आई वुड सजेस्ट, फॉर व्हाट हैड आई डन इन बिहार, सी यूपी के लिए मेरे पास बहुत टाइम नहीं था. आई हैड अ स्पैन ऑफ 25 डेज, बट बिहार के लिए मेरे पास टाइम था. बिहार के लिए आई हैड 3-4 मंथ्स फॉर मी फॉर मींस. सो व्हाट आई डिड इज आई टुक द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स ऑफ बिहार एंड झारखंड, एंड देन आई डिड सम होमवर्क बिफोर प्रिपेयरिंग फॉर द मींस. What I did is I categorized the questions, subject wise as well as the year wise. I categorized ki jaise constitution hai to usme is year mein ye question puchega, is year mein ye question puchega, aise aise karke maine har ek subject ka, har ek particular subject ka unke questions divide kar liye the. And what I used to do was, for example, I am studying CRPC right now, so I used to write one answer a day.
ऐसे मैं पहले से प्रिपेयर करती थी कि आपको पता नहीं, यू नेवर नो व्हिच क्वेश्चन वुड पॉप आउट टू यू, तो आप पहले से प्रिपेयर करके रखो. तो मैं ऐसे पहले से प्रिपेयर करती थी ताकि इससे मेरी आंसर राइटिंग स्किल्स भी इम्प्रूव होती हैं, और आपको इन्फॉर्मेशन तो होती ही होती है, आपका रिविजन होता ही होता है, और आपके क्वेश्चन कवर होते चले जाते हैं. मतलब कि वॉट ऑल पैटर्न क्वेश्चन हैव बीन आस्क्ड इन द प्रीवियस ईयर पेपर्स इन द प्रीवियस टाइम, वो सब आपके प्रिपेयर होते चले जाते हैं. तो इट इज एडवाइजेबल दैट यू फर्स्ट कैटेगराइज द क्वेश्चंस एज पर द सब्जेक्ट एंड देन प्रैक्टिस. एंड फॉर इंटरव्यू आई मस्ट से, सी देयर आर सम बुक्स फॉर हैविंग स्पेशल इंटरव्यूज इन दैट. सो कुछ मेक स्पेशली फोकस ऑन इंटरव्यूज, कुछ बुक्स आती हैं साक्षात्कार करके, ऐसे बुक्स आती हैं, तो यू टेक दोज बुक्स. और इंटरव्यू के लिए सही, इंटरव्यू में आप कुछ ज्यादा कर नहीं सकते. इट इज योर पर्सनैलिटी विच इज गोइंग टू बी अ रिफ्लेक्शन ऑन देम, और इट इज योर पर्सनैलिटी, तो यू कैन नॉट चेंज योर पर्सनैलिटी विद इन डेज. इट इज नॉट पॉसिबल. सो वॉट यू कैन डू इज जस्ट फोकस ऑन वॉट यू हैव इन योर माइंड, जस्ट फोकस ऑन वॉट यू हैव स्टडी टिल नाउ, जस्ट बी अपडेटेड. आपको करंट से अपडेटेड होना पड़ेगा, एंड इट यू विल पास इट एनी हाउ. मतलब इंटरव्यू इज नॉट अ वेरी बिग डील. Okay, ma'am. So adding on this, what is the right method to practice for mains writing? Like you said ki aap daily ek answer likhti thi. So first hum ek answer prepare kar le, then hum apne aap likhe usko. Answer prepare kar le, fir apne aap likhe. हाँ, मतलब हमने questions देखे, फिर उसके बाद हमने उसको prepare करके रख लिया. Then उसको हम practice करें, या फिर random कोई भी question हम previous year से उठा के उसको हम लिखे. नहीं, what is the right method? See, there is no right method. Whatever you choose the method, whatever method you choose is the right method. There is no set pattern ki aapko aise hi karna hai, then only you will achieve good marks. Aisa kuch bhi nahi hai. It is personally your choice. Aapko kaise karna hai, kya karna hai. See, what I used to do is, मैंने बताया कि मैं कैटेगराइज कर लिए थे क्वेश्चंस पहले ही, और मैंने उस पर आंसर्स लिखना शुरू किए. आंसर्स लिखे, आई टोल्ड दिस, देयर आर टू थ्री गाइडिंग पीपल इन माय लाइफ. आई यूज्ड टू शो देम कि मैंने ऐसे आंसर लिखा हुआ है, ये सही है कि नहीं है. अगर मेरा पैटर्न तो गलत नहीं है, क्योंकि एक सेट पैटर्न होता है आंसर लिखने का. तो आप मेरा पैटर्न चेक करो सही है कि नहीं. व्हाट आई एम पुटिंग इन द आंसर इज इन्फॉर्मेटिव और नॉट, कि कहीं मैंने सिर्फ उसमें बकवास तो नहीं लिख दिया है, कि उसमें इन्फॉर्मेटिव दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, उसमें कुछ कंटेंट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है. इसके लिए मैं आंसर्स चेक कराया. फिर जब मैंने कुछ आंसर्स चेक करा लिए, उसके बाद आई गॉट टू रियलाइज दैट बाय माय सेल्फ, जितना ज्यादा मैं पढ़ती गई सब्जेक्ट्स को और जितना मैं आंसर्स लिखती गई, तो जैसे जैसे मेरे आंसर्स की इम्प्रूवमेंट होती गई, तो जब मैं पुराने अपने आंसर्स, सपोज जो मैंने एक महीने पहले लिखे थे, वो मैंने जब अपने आंसर्स पढ़े, तो मुझे रियलाइज हुआ कि अच्छा नहीं, मैं कौन सी चीजें छूट गई थी. बिकॉज विद टाइम यू गैदर नॉलेज, विद टाइम यू ऑल्सो गेट टू नो कि नहीं, ये लिखना सही रहेगा कि नहीं लगेगा. सपोज 20 मार्क्स क्वेश्चन है, तो ठीक है, वी कैन पुट ऑल द थिंग्स इन टुगेदर. बट 10 मार्क्स का क्वेश्चन है, एंड यू डोंट हैव मच टाइम, यू डोंट हैव मच स्पेस, आप उसमें लिमिटेड चीजें ही लिख सकते हो. तो आपको धीमे धीमे ना खुद ही से समझ आने लगेगा, आप धीमे धीमे सेल्फ टीचर बन जाओगे कि नहीं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंट है, लेट मी पुट इन दिस फर्स्ट. तो ऐसे कर करके मेंस आंसर राइटिंग का होता है. एंड व्हाट वाज योर स्ट्रेटजी फॉर लोकल लॉज? लोकल लॉज के आई कुड नॉट स्ट्रेटजाइज मच फॉर लोकल लॉज, बिकॉज एज आई टोल्ड आई हैड लिमिटेड टाइम. व्हाटएवर व्हाट आई डिड वाज, आई जस्ट स्टिक टू द बेयर एक्ट, और मैंने बेयर एक्ट पढ़ना शुरू किया, क्योंकि कमेंट्री पढ़ने का तो मेरे पास टाइम था ही नहीं. और इसमें आपको बताया कि मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था, तो मुझे पहले कैसे एग्जाम्स हुए इसका बहुत एक्सपीरियंस भी नहीं था. सो आई टॉक टू सम ऑफ माय फ्रेंड्स हु हैड ऑलरेडी टेकन दिस एग्जाम अर्लियर आल्सो, तो मैंने उनसे बात बात की, उनसे पूछा कि कैसे क्या करना है, और उनकी जो एडवाइस थी वो यही थी कि मुझे बेयर एक्ट पर फोकस करना है, बेयर एक्ट्स पढ़नी है, बेसिक अपना क्लियर करना है, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, कि कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए, सो दैट आई एम नॉट ब्लैंक एट द टाइम ऑफ आंसरिंग द क्वेश्चन. अगर मेरे बेसिक क्लियर होंगे, वेदर और नॉट आई रिमेंबर द लाइंस इन द बेयर एक्ट, बट एटलीस्ट मैं खुद से लेमन लैंग्वेज में लिख तो पाऊंगी. तो मैंने सबसे पहले अपने बेसिक्स क्लियर करे कि ठीक है, लोक पंचायत में क्या होता है, और लैंड होल्डिंग में, कंसोलिडेशन में क्या होता है, ऐसे मैंने बेसिक्स क्लियर करे. और मैंने स्टार्टेड ऑफ विद द बेयर एक्ट, कि जितना जल्दी मुझे बेयर एक्ट से याद हो जाए, सेक्शन से याद हो जाए, उतना ही मेरे आंसर्स और इम्प्रूव हो जाएंगे. दैट इज अ थिंग, यू जस्ट नीड टू क्लियर योर बेसिक्स फर्स्ट, एंड देन इफ यू हैव टाइम देन सॉल्व द बेयर एक्ट.
we can say local laws is totally based on the provision writing. Yes, it is. See, I didn't have much time, but if you read local laws, there are some. It is not that agar aap case laws daloge, to obviously aapka answer aur acha ho jayega. But mere paas itna time nahi tha apne answer ko itna acha karne ke liye, to I did this. Okay. So when, according to you, should a person start preparing for judiciary? I mean, what is the right time for it? Right time. See, no time is the right time. Every time is the right time. Whenever you tend to realize कि नहीं मुझे करना है. See, आपको अपनी चॉइस बनानी होगी, आपको अपनी प्रायोरिटी सेट करनी होगी कि नहीं मुझे करना है, देन ओनली विल यू एबल टू डू. और ऐसा नहीं है कि अगर आपको एग्जाम से, जैसे कि मैं सब आई टेल यू दिस थिंग कि मैं यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रही थी एंड आई वॉज कम्प्लीटली फोकसिंग ऑन पीसीएस एग्जाम्स ओनली, यूपीएससी एंड पीसीएस एग्जाम्स ओनली. I was not focusing on judiciary, but one of my teachers from Amity University, he came up to me and he said that ki is the vacancy bahut achhi aayi hai, ye exam bhar do, because he was also knowing the condition I was going through in my family. I was going to some tough time, so he said just fill that form. So I filled the form in around September. I had my exam in December, and September 2018. और मैंने 16 में मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ है, तो उसके बाद से मेरा पूरा टच छूटा हुआ था लॉ से. सो बट सिंस आई टोल्ड यू ना, मैंने लॉ के टाइम पे तो अपना पढ़ाई पे फोकस किया था, तो वो मुझे हेल्प किया यहाँ पे आकर के. जब व्हेन आई स्टार्टेड स्टडिंग अगेन ये लॉ के सब्जेक्ट्स, फिर मुझे धीमे धीमे चीजें याद आने लगी, धीमे धीमे चीजें याद आने लगी, और धीमे धीमे मेरा होता चला गया. और फिर मेंस के लिए जैसे मुझे 25 डेज मिले थे, तो क्योंकि मैंने आपको मैंने बताया कि मैंने नोट्स पहले से अपने थोड़े बहुत प्रिपेयर किए हुए थे, तो आई वाज नॉट ब्लैंक एट दैट टाइम कि अब मैं करूं क्या. आई वाज नॉट ऑल हेल्पलेस. यस, आई एडमिट दैट, बट आई वाज नॉट ऑल हेल्पलेस कि मेरे पास कुछ है ही नहीं, क्योंकि मेरा बेस पहले से तैयार था. तो see, 3 months was also enough for me कि मैं सो कर पाऊं. It was only because I had studied at the time of law. So it is only suggested by my side कि आप जो भी पढ़ाई करें ठीक है, आपको जो भी मस्ती करनी है कॉलेज में करिए, बिकॉज सबका टाइम होता है कॉलेज में मस्ती करने का टाइम. सब लोग यही सोच कर आते हैं कि किसी तरह 12th हो जाए फिर हमें मस्ती करनी है, फिर हमें कुछ नहीं करना, ऐश करनी है. ठीक है, आप करिए, सब अच्छी बात है, लेकिन अपनी पढ़ाई को प्रायोरिटाइज करते हुए, बिकॉज आपको लाइफ में कुछ अच्छा करना है, कुछ गोल हासिल करना है, तो उसके लिए आपको थोड़ा एफर्ट तो देना ही पड़ेगा, और जितना पहले से एफर्ट देंगे उतना ही ज्यादा अच्छा होगा आपके लिए. डेफिनेटली मैम. सो हाउ टू कीप वनसेल्फ सेल्फ मोटिवेटेड, लाइक इफ वन फेल्स आफ्टर क्लियरिंग वेरियस स्टेजेस ऑफ द एग्जाम, देन हाउ टू स्टार्ट अगेन फ्रॉम प्रीलिम्स. सी, फेलियर इज इनएविटेबल. फेल तो होना ही होना होता है. ऐसा कोई इंसान, मतलब कि बहुत कम होते होंगे, आई डोंट नो हाउ मेनी आर देयर, बट आई हैव नॉट बीन एन एक्सेप्शन. मैं फेल तो हुई हूँ, अच्छे से फेल हुई हूँ. मैंने फिर मैंने, यू जस्ट नीड टू गैदर योर करेज. जैसे योर मोटिवेशन शुड बी योर गोल, कि नहीं मुझे वो चीज़ करनी है, मुझे वो चीज़ वो लिमिट अचीव करनी ही करनी है. इट शुड बी योर मोटिवेशन. और अगर आप अपने मोटिवेशन को देखते रहेंगे ना, तो आपके डिस्ट्रैक्शंस अपने आप कम हो जाएंगे. आपको सेल्फ मोटिवेट होना पड़ेगा. सी, एट टाइम्स कुछ लोग उससे लकी होते हैं, उनके पास लोग होते हैं कि जब वो डीमोटिवेट हो तो उनको मोटिवेट कर सके, बट एवरीवन इज नॉट दैट लकी. तो आपको सेल्फ मोटिवेशन करना पड़ेगा, क्योंकि सेल्फ मोटिवेशन एक ऐसा मोटिवेशन है जो कभी किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होता है. जैसे कि कोई मुझे आया के बोले कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, री स्टार्ट, वो सब का मैं वेट नहीं कर सकती. I have to self-motivate myself and I have to restart. You just should have this thing that you should never give up. Never give up. Sab log fail hote hain, theek hai. It is a part of this journey. And this is what makes your journey beautiful. Jab aap kuch achieve kar loge, tab aapko lagega ki nahin, it was necessary at that time. See, fail hum kyun hote hain? Kyunki hum, suppose ki 610 ki vacancy aayi thi humare time pe. ठीक है, तो जो लोग उसमें फेल हुए, उन वो लोगों का रीजन होगा ना फेल होने का, दे वर नॉट एज गुड एज दोज जो सिलेक्ट हो गए. तो कहीं ना कहीं वो लैक कर रहे होंगे ना उस चीज में.
तो आपको वो चीज देखनी है. फेल होगा इसका ये मतलब नहीं कि आप पूरा टूट गए, यू गेट शैटर्ड, ऐसा नहीं होना चाहिए. यू जस्ट फोकस ऑन व्हाई यू गॉट फेल. यू शुड फोकस ऑन द रीजन कि मेरी जीएस नहीं स्ट्रांग थी, या मेरी राइटिंग नहीं अच्छी थी, या मैंने ठीक से चीजें लिखी नहीं वहां पे, या फिर मैं प्रेजेंटेबल नहीं थी वहां पे. तो आपको इस चीज पे फोकस करना है. और उस इफ यू फर्स्ट फोकस ऑन द मिस्टेक, देन सेकंड थिंग यू शुड रेक्टिफाई. आप जितनी जल्दी अपनी मिस्टेक को रेक्टिफाई कर लेंगे, उतना ही आपका नेक्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन पक्का हो जाएगा, फाइनल हो जाएगा. तो इसलिए यू शुड हैव दिस थिंग दैट you should bounce back, you should have this thing of bouncing back and never giving up. Aapko yahi attitude hona chahiye, it will only lead you. Okay, so being a judiciary aspirant, JTRI is a dream for us. So I would like to know your experience at JTRI. See, JTRI is the institution where we all get the training. See, what is the purpose of institution? Institutions are there to teach us discipline, how to conduct ourselves in public, how a judge must lead his life. These are the things we learn in institution. It was JTRI that is very near to my house. So when I used to study in school, so जैसे मैंने अपनी school in जयपुर से सीखी हुई है. तो जयपुरिया से पास में ही है JTRI. तो व्हेनेवर आई यूज्ड टू विजिट, आई यूज्ड टू थिंक दैट ओह आई विल आल्सो कम देयर वन डे, और मुझे भी यहाँ पे ऐसे जाना है, यहाँ पे भी ट्रेनिंग लेनी है. ये मैं विजुलाइज करती थी. तो लिविंग योर विजुलाइजेशन, इट इज अ वेरी नाइस फीलिंग एंड आई कैन नॉट डिस्क्राइब दैट इन वर्ड्स. तो इंस्टीट्यूशन में क्या होता है कि आप जाते हैं, यू टेंड टू मीट पीपल, you tend to learn ways, you tend to get more information. So it is a very nice feeling to be at, it was a very nice feeling to be at JTRI. Okay, so ma'am, this is only questions on our side, so let's take the questions from the viewers. Okay. In GK, which subjects did you majorly focus, like history, geography, economics? Is there any other subject also other than these? Achha, which subject I focus? See, there has to be a balance of subjects in GS. इससे क्या होता था, जैसे प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स में हमने देखा था कि इकोनॉमिक्स पे बहुत फोकस नहीं किया जाता था. बट एट द टाइम ऑफ आवर एग्जाम इकोनॉमिक्स प्रूव्ड, इट वाज अ मेजरली आस्क्ड क्वेश्चंस इन प्रीलिम्स. So, आपको नहीं पता कि कब कौन से सब्जेक्ट पे फोकस कर दिया जाए. तो देर ऐसा नहीं होगा कि आप इसको 60% पढ़े, उसको 80% पढ़े, ऐसा नहीं है. यू नीड टू मेंटेन अ बैलेंस बिटवीन ऑल दो सब्जेक्ट्स. ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, यस, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. बट अ लिटिल बिट ऑफ एनवायरमेंट दीज डेज, एनवायरमेंट इज गेनिंग इशूज. सो एनवायरमेंट इज अ सब्जेक्ट विच इज टू बी फोकस्ड अपॉन. Environment and for example, as we talked about Bihar, so uske liye GS General Science is the major role player over there. So aapko in sab subject pe focus karna hai, and most importantly, don't forget current. Just stay updated with all the news. Subscribe some monthly magazine or read the newspaper. Agar aap newspaper bahut follow nahi kar pa rahe, at least you should be clear with the headlines. Or GS के लिए, current के लिए आप कोई monthly magazine ले लीजिए तो वो better होती है. जैसे हिंदी के लिए I guess प्रतियोगिता दर्पण, घटना चक्र और ऐसे books आती हैं. I don't remember much. Okay. So what is strategy you followed for preparing notes? How many cases should be written? How many pages you wrote for 10, 8 or 4 marks? अच्छा. वो डिपेंड करता, पहली बात तो डिपेंड करेगा आपकी राइटिंग स्पीड पे. वो डिपेंड करेगा क्वेश्चन किसको पूछा गया, क्वेश्चन में पूछा क्या गया. जस्ट फोकस ऑन द कंटेंट. फॉर एग्जांपल इफ आई डील केस लॉस के बारे में पूछा ना इन्होंने, तो केस लॉस के लिए हाउ मेनी केसेस शुड बी रिटन. हां, सी इफ द क्वेश्चन इज फोकसिंग दिस इलैबोरेट
it with the case laws, then it means that the examiner is asking you ki aap usse 4-5 case laws to dali dijiye. But normally agar koi concept pucha hai ya fir koi doctrine puchi hai to uske liye 1-2 case laws they are enough. They are enough. And for writing case laws, it is not necessary कि आप उसका पूरा facts लिखें, फिर उसमें क्या held क्या क्या तो वो लिखें, ऐसा नहीं है. You just cite the gist कि ये case law हमें क्या बताता है, जैसे कि ये case law किस चीज़ पर focus करता है, आपको एक line में उसको लिख देना है. और if there is a paucity of time और आप exam लिखते लिखते आपने ध्यान नहीं दिया, आपने दूसरे question पर focus कर दिया और आपके पास time नहीं बचा, तो जैसे मैंने last कुछ answers में ऐसे ही किया था, आपको यू नीड टू एक्सप्रेस योर सेल्फ एंड इट इज ऑल अबाउट हाउ गुड यू एक्सप्रेस योर सेल्फ. So, आप वहां पे खुद जाकर तो बोल सकते नहीं है. इट इज अ राइटिंग विच इज गोइंग टू एक्सप्रेस योरसेल्फ. तो आपको राइटिंग ऐसे करनी है कि एग्जामिनर आपका दिमाग पढ़ सके कि आप क्या लिखना चाह रहे हैं या फिर आप क्या बोलना चाह रहे हैं या फिर आप कितना जानते हैं. तो जैसे मैंने कोई भी कॉन्सेप्ट पूछा, स्टार्ट विद द कॉन्सेप्ट फर्स्ट. और इफ यू हैव गॉट एनी मैक्सिम, स्टार्ट विद द मैक्सिम फर्स्ट. इट विल मेक योर आंसर डिफरेंट फ्रॉम अदर्स. Then go with the section, then explain it. If you have got example or any explanation, write that. Then come on to the case laws. Okay. And for how many pages I wrote? I wrote 10 marks, I wrote 2-3 pages. For 5 marks, half to one page is more than enough. Okay. So what are some tips for facing the nerve-wracking interview? Sorry? What are the tips for facing the nerve-wracking interview? See, it depends entirely upon the interviewer. कुछ interviewers होते ही ऐसे वहाँ पे हम बैठेंगे ही कि आपको ना दिल shake you from inside out. But it see, I told you that it is your personality, it is your confidence that will beat their questions. Suppose आपको कुछ नहीं भी आता, just say simple sorry. They will not mind it. They are not there to test your knowledge. वहाँ पे वो knowledge आपके mains में already test हो गई है. वहाँ पे वो आपका confidence check करने के लिए बैठे हैं. कि अगर suppose कुछ आती है चीज़ें आपके सामने तो how are you going to react? आपको knowledge test नहीं करें, knowledge already test हो चुकी है. तो if you don't remember something या फिर आपने वो चीज़ revise नहीं की है या फिर आपको वो याद नहीं आ रही है या फिर आपको पता ही नहीं है तो you don't try to misguide them. क्योंकि obviously आपसे ज़्यादा knowledge उनको है. आप उनको मिसगाइड नहीं करना है. आपको सिंपल सॉरी बोलना है कि नहीं मुझे ये नहीं पता, आई विल रिसर्च ऑन इट, आई विल गेट टू नो दिस, आई विल टेक सम मोर इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस, बट आई डोंट नो इट राइट नाउ. इट्स ओके टू से 2-3-4 सॉरीज इन बिटवीन. बट अगर आप उनको झूठ बोलेंगे, इफ यू ट्राई टू मेक अप थिंग्स, वो समझ जाएंगे कि यू आर नॉट लॉयल. इफ यू आर नॉट लॉयल हियर, हाउ कैन यू बी लॉयल टू द फ्रेटर्निटी? है ना? तो आपको दे आर देयर टू शेक योर नर्व्स. उससे हम लोग को टेंशन नहीं लेनी है. हम लोग को बस यू जस्ट बी सिंपली योर सेल्फ. आप बस झूठ मत बोलिए. आता है ठीक है, नहीं आता एक्सेप्ट इट. एक्सेप्ट व्हाट यू हैव इनसाइड यू एंड इट विल हेल्प यू. ओके, जस्ट डोंट लूज योर कॉन्फिडेंस, दैट्स इट. हाउ डिड यू प्रिपेयर फॉर इंग्लिश एंड हिंदी? हिंदी तो होती नहीं है यूपी में. English के लिए I didn't prepare. वैसे starting से ही क्या था कि English में I was quite normal in English, तो prepare करने की जरूरत नहीं थी. लेकिन हाँ, अगर जैसे आपको English के लिए prepare करना है तो 1-2 judgment writing की books आती हैं और या फिर essays आते हैं या फिर अगर आप जैसे मैगजीन्स पढ़ें तो उसमें आप जितना आप पढ़ेंगे, जितना आप उसको रिवाइज करेंगे, उतना आपको अच्छे से चीजें आएंगी. तो इंग्लिश के लिए यू नीड टू राइट थिंग्स. आपको अगर आपको इंग्लिश आपकी वीक है तो इट्स ओके, कोई उसमें दिक्कत की बात नहीं है. आप उसको प्रैक्टिस करें. जितना आप उसको प्रैक्टिस करेंगे ना, इट विल इम्प्रूव. इट इज अ लैंग्वेज. जैसे बचपन में हमें हिंदी नहीं आती है, बचपन में हमें कोई लैंग्वेज नहीं आती है, बट हम लोग फिर हिंदी में
धीमे धीरे फ्लेंट हो जाते हैं, हमारी मदर टंग बन जाती है. क्यों? क्योंकि हम वी कीप ऑन प्रैक्टिसिंग दिस. हम लोग पूरे टाइम यही बोलते ही हैं. सो अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो देयर इज नो नीड टू गेट पैनिक. आप उसको बस प्रैक्टिस करिए. प्रैक्टिस करने से ही चीजें आ जाएंगी. ओके मैम, व्हाट आर द स्ट्रेटजीज फॉर टैकलिंग एंड रिमेंबरिंग द डिफरेंट प्रोविजंस ऑफ लॉ? देयर इज ओनली वन टिप, रिविजन. Revision is the key. Revision is the key for any success. See, there are no shortcuts to success. But हाँ, आप जितनी चीजें revise करेंगे उतनी चीजें आपके दिमाग में बैठती जाएंगी. जैसे क्या होता है, जब हम लोग prepare करना शुरू करते हैं ना, तो एक बार हो गया, let us keep this subject aside, ऐसा होता है. बट नहीं, आप उसको revise करते रहिए. For example, अगर suppose आपका आज आप contract पढ़ रहे हैं, आपका contract खत्म हो गया, तो after a week you revise that contract. उसके बाद after a month आप उसको revise करिए. जैसे कि इसको बोलते हैं कि 21 days में क्या होता है, आप कोई भी नई practice उठाते हैं तो वो 21 days में it becomes your habit. ठीक है, तो आप जितना चीजें रिवाइज करेंगे वो धीमे धीमे आपके अंदर आती जाएंगी. और वो धीमे धीरे, और अगर ठीक है आपको फिर रिविजन का टाइम नहीं मिल रहा है तो कोई बात नहीं, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाइए. प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाएंगे और अगर आप उसमें चीजें विदाउट चीटिंग, ठीक है, अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाएंगे तो आपको उसमें समझ में आएगा कि नहीं ये मुझे नहीं आ रहा है. अगर आपको नहीं आएगा तो इट इज बाउंड कि आप यू लुक बैक टू द प्रोविजन इन द बुक, तो आपको समझ में आएगा कि रिविजन इट प्लेज द मेजर पार्ट कि आपको कैसे कैसे चीजें याद रखनी है. तो कोई शॉर्टकट नहीं है रिविजन के लिए. रिविजन के लिए कोई शॉर्टकट नहीं है. द ओनली थिंग इज कि अपने रूम पे जहाँ पे भी आप पढ़ाई कर रहे हैं वहां पे आप चीजें पेस्ट करते जाइए जो आपने पढ़ लिया. फॉर एग्जाम्पल आप जीएस कर रहे हैं, आपने मैप बनाया, उसमें रिवर्स बना दी कि ये ईस्ट स्प्रिंग रिवर है, ये वेस्ट स्प्रिंग रिवर है, ऐसे करके आपने बना दिया और आपने उसको स्टिक कर दिया. और व्हेनेवर लाइक फॉर एग्जाम्पल आप लाइट ऑन कर रहे हैं, प्लग के बगल में ही वो चीज स्टिक करके रखी हुई है, आप यू हैव अ ग्लांस थ्रू इट. ऐसे कर करके जैसे आपने कुछ इम्पोर्टेंट सेक्शंस हैं या फिर आपने कोई ऐसा सब्जेक्ट पढ़ा जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है, फॉर एग्जाम्पल आपने पार्टनरशिप पढ़ा, या फिर अगर आप बिहार का देख रहे हैं तो आप उसमें आपने ईजमेंट पढ़ लिया या SRA पढ़ा, तो ये ऐसे सब्जेक्ट में बहुत ही इस पर हम लोग फोकस नहीं करते हैं. इसको आपने जो चीजें आपको याद नहीं रह रही है आपने उसको पेस्ट कर लिया अपने वॉल पे, और जब भी उठते बैठते खाते पीते आपने just have a glance through it. धीमे धीमे वो अपने अंदर inculcate हो जाएंगे आप में. अगर आप इसे particular time नहीं दे पा रहे revision का, तो आप ये काम करिए, आप stick notes बनाइए and put stick those sticky notes अपने सामने भी, table के सामने, तो वो धीमे धीमे inculcate हो जाएगा. उसमें टेंशन की बात नहीं है, बस आप revise करते रहिए किसी भी method से जो भी आपको suit कर रहा हो. This could be the way to make revision interesting. Yes. Okay. So, which subject did you choose for Bihar option? I chose TPA. TPA. TPA SRA Equity Trust. TPA SRA Equity Trust. Okay. How did you decide that judiciary is what you have been to do, given the plethora of opportunities that law as a career provides? I just told, I was very clear since childhood कि मुझे government में जाना है, और इसलिए मैं कभी से private practice मतलब litigation हो गया या फिर corporate firms हो गए या फिर legal advisor हो गया, तो मैं इधर मैंने focus नहीं किया, कभी नहीं किया. क्योंकि see मैंने बताया आपको कि you have to make a choice. ठीक है, choice क्या होता है, जैसे if you work by your choice then आप उतना ही comfortably work कर सकेंगे, और जितना आप कंफर्टेबली वर्क कर सकेंगे उतना ही आप लंबे समय तक उस चीज में वर्क कर सकेंगे विदाउट गेटिंग डीमोटिवेटेड. तो जैसे फॉर एग्जांपल हम बोलते हैं कि हमें प्रिपेयर करना है, तो लेट अस जस्ट कम आउट फ्रॉम आवर कंफर्ट जोन. लेट कि हमें 40 घंटे सोना है, उससे ज्यादा नहीं सोना है. हमें अपने कम्फर्ट जोन को तोड़ना होता है, बट वो कम्फर्ट जोन को क्यों तोड़ना होता है, सो दैट हम जो हमारा बड़ा कम्फर्ट जोन है उसमें हम एंटर कर सकें. अभी थोड़ा सा डिसकम्फर्ट सह लें ताकि आगे जो कंफर्ट मिलने वाला है उसमें हम एंटर कर सकें. इसलिए हम लोग डिस्कम्फर्ट में रहते हैं, और डिस्कम्फर्ट में रहना आपका लाइफ लॉन्ग पीरियड नहीं होता है. 1 साल 2 साल जब तक कि आपका वैकेंसी नहीं आ रही तब तक का पीरियड होता है. वंस यू गेट थ्रू द एग्जाम फिर आपका कंफर्ट वाला जोन आ जाता है. क्यों?
क्योंकि कंफर्ट वाले जोन में आप बहुत ही इफेक्टिवली काम करते हैं, और जितना इफेक्टिव काम करेंगे उतना ही यू विल बी हैप्पी एंड यू विल मेक अदर्स हैप्पी. इफ यू आर नॉट हैप्पी यू कांट मेक अदर्स हैप्पी, दैट इज फॉर श्योर. सो इट इज योर चॉइस, यू हैव टू मेक. तो मेरी तो ये चॉइस थी कि मुझे ये आना है, तो आप अपनी बहुत ही वाइज चॉइस आपको करनी पड़ेगी लाइफ में कि आपको किस चीज में जाना है. कंप्लीटली अपॉन यू. Does maintaining a good percentage in college necessary, or we can get average marks and devote our time to judiciary exam preparation? See, whosoever says that maintaining a good percentage is necessary, it is myth. It is false. Not even myth, it is false. It is not necessary. It is not required. अगर आपको maintaining a percentage would have been a necessity, तो आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में होता है कि आप फॉर्म तभी भर सकते हैं कि आप 50% से ऊपर आए हो. इट इज राइट नॉट देयर. द बोर्ड इज नॉट आस्किंग कि आप 50% से ज्यादा लगे, देन ओनली यू विल गेट टू सिट इन द एग्जाम. जब बोर्ड आपसे नहीं पूछ रहा है, जब यूपी कमीशन आपसे नहीं पूछ रहा है, तो व्हाई आर यू गेटिंग बेटर? ठीक है, सी एवरी सिनर हैज गॉट अ पास्ट, राइट? सॉरी, एवरी सेंट हैज गॉट अ पास्ट एंड एवरी सिनर हैज गॉट अ फ्यूचर. तो आपका जो भी पास रहा, आप ठीक है, यू वर नॉट वेरी गुड एट स्टडीज, डजंट मैटर. उससे क्या फर्क पड़ता है? आपको अब स्टार्ट करना है ना. इससे मैंने बोला कि देयर इज नेवर अ राइट टाइम टू स्टार्ट प्रिपरेशन. व्हाटएवर एट व्हाट टाइम यू डिसाइड दैट यू हैव टू प्रिपेयर, दैट इज द राइट टाइम. बिसाइड की एज ना खत्म हो गई हो या व्हाटएवर चीजें, बट व्हाटएवर टाइम यू डिसाइड इज द राइट टाइम. तो आपके जितने भी परसेंटेज आए, whatever your past was, ठीक है, let that past get buried, start off afresh. आपके परसेंटेज से आपको कहीं मैटर नहीं करता. हाँ ठीक है, आपको मेंस मैटर करेगा, आपको इंटरव्यू के मार्क्स मैटर करेंगे, दैट्स इट. उतना ही पास उनको चाहिए, उससे ज्यादा पास उनको नहीं चाहिए. तो आपको जितने भी परसेंटेज, चाहे स्कूल में आए हो चाहे कॉलेज में आए हो, उससे मैटर नहीं करता है. गुड, गो अहेड. Okay, so how to prepare for current affairs? करंट अफेयर्स आई टोल्ड यू राइट. सी अब तो क्या हो गया, बहुत सारी एप्स आ गई हैं, जैसे ग्रेड अप ऑनलाइन है. पे. हाँ, जैसे ग्रेड अप है और जीएस वर्ड है और ये बायजूस हो गया या अनअकैडमी हो गया. तो दे प्रोवाइड अच्छे, उनके जो मटेरियल होता है वो अच्छा मटेरियल होता है. जैसे मैंने जीके, जैसे मैं बहुत ही जीके टुडे को मैं बहुत ही रेफर करती थी अपने टाइम पे. जीके टुडे हो गया, और ग्रेड अप से जैसे मैं वीकली वो मंथली निकाल वो ले लेती थी, जो उनका कंपाइलेशन होते थे. हाँ ग्रेड अप हो गया. और हिंदी के लिए आप सी इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर यूपी एग्जाम, यू कैन नॉट इग्नोर हिंदी. हिंदी प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल आपको, क्योंकि इफ यू गेट थ्रू वंस, आपको सारा काम हिंदी में करना है यहाँ पे आके. ठीक है, तो नो ऐसा मत समझिए कि आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है तभी आप क्वालिफाई करके इसमें आ सकते हैं. तो इसमें आके भी आप एक्सेल नहीं कर पाएंगे. आपको हिंदी पे बहुत कंसंट्रेट करना होगा. हाँ तो हिंदी के अब यू नेवर नेवर मिस हिंदी. तो हिंदी के लिए प्रतियोगिता दर्पण आती थी और घटनाचक्र, ये सब जो मैगजीन्स होती हैं, दृष्टि, दृष्टि इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो ये सब मैगजीन्स आप सब्सक्राइब करके रखिए. आप ऐप से, इफ यू आर मोर कंफर्टेबल विद टेक्नोलॉजी, तो आप फोन या लैपटॉप से जैसे भी आप करना चाहते हैं वैसे पढ़िए. बट करंट अफेयर्स पढ़ना बहुत जरूरी है. और जैसे मैंने बताया, न्यूज़पेपर, अगर आप अभी कोरोना में आप न्यूज़पेपर नहीं फॉलो कर रहे हैं, तो जस्ट यू शुड हैव द आइडिया ऑफ द हेडलाइंस. हेडलाइंस आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि वही घूम फिर के आएगा. और जैसे वी मंथली सब्सक्रिप्शन ऑफ वन पर्टिकुलर मैगजीन इज अ नेसेसिटी, इज अ नेसेसिटी. और ये नहीं है कि दो तीन, आपने दो तीन सब्सक्रिप्शन ले लिया और हर का आप अलग अलग पढ़ रहे हैं, कि नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए. आप जस्ट स्टिक टू वन वेबसाइट एंड गो अहेड विद दैट. क्योंकि समहाउ और दी अदर, अगर कोई चीज न्यूज में है, कोई प्लेस न्यूज में है या फिर कोई पर्सन न्यूज में है, तो वो मैगजीन उसको कवर करेगी ही करेगी. तो इट इज पॉइंटलेस टू वेस्ट योर टाइम कि आधा आपने इधर से पढ़ा, इस महीने आपने इस मैगजीन को पढ़ा, उस महीने आपने उस मैगजीन को पढ़ा. ऐसा नहीं करना चाहिए. स्टिक टू वन और मैक्सिमम टू मैगजीन्स, दैट्स इट. So, someone is asking that which books you referred, any guide book for mains as well as prelims both. So, prelims के लिए you already told you that OP ओपी त्रिपाठी त्रिपाठी एंड है. घटना चक्र. हाँ, for mains. मेंस के लिए विच बुक आई रेफर? हाँ.
I did not refer any book. I just stuck to the previous year question papers, and I had my own notes which I prepared at college time. That's it. Means you have gone through only the reference books. For me, I did not refer to any book. You prepared your notes in the college time, so that means that was a compilation. See, my notes were a compilation of 2-3 major books. Okay. I used to prepare my own notes by referring to at least 2 books. At least 2 books were there. So I had the content for mains or मैंने कोई reference book या फिर कोई भी guide नहीं ली थी mains के लिए. But previous year question papers they were more than एक universal का previous year question paper आता है वो लिया था, but I didn't have much time to go through it. जैसे जो questions मुझे नहीं आते थे या जिनमें मुझे doubt होता था तो उसमें भरे देख लेती थी. जैसे मैंने सारे subjects के notes prepare नहीं किए थे, जैसे तो जिन सब्जेक्ट के नोट्स मैंने प्रिपेयर नहीं किए हैं उनको मैं भले इधर-उधर से देख लेती थी, बट कोई पर्टिकुलर रेफरेंस बुक नहीं थी. ओके, फॉर प्रीलिम्स शुड बी रेफर एनी के अदर केस अदर देन द लैंडमार्क्स एंड रीसेंट केसेस. अदर देन लैंडमार्क्स नो नॉट मच. ज्यादा उस पे फोकस करने की जरूरत नहीं है. हां, पैटर्न चेंज हो रहा है. फॉर एग्जांपल दिल्ली और उत्तराखंड अगर आप देखेंगे तो उसके लिए केस लॉज बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं. रीसेंट केस लॉज हो गया या फिर लैंडमार्क केस लॉज हो गया, उसके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं. बट यूपी के लिए और जैसे बिहार हो गया, राजस्थान हो गया, नॉट मच इज रिक्वायर्ड. सो अगर आप दूसरे स्टेट्स के क्वेश्चंस कर रहे हैं और अगर आप एक ही वेबसाइट है, वेबसाइट का नाम भूल गई, एक देयर इज अ वेरी फेमस वेबसाइट ऑफ Live law, huh? Just follow live law. That is more than sufficient. Okay. So, which judge or advocate is your role model? Which judge or advocate? Nobody is nobody. Nobody has been my role model in judiciary. So I guess this much is the same. Okay. One has asked that what should be the approach of judiciary aspirants after BCI reintroducing a mandatory requirement of 3 years practice as eligibility for joining the lower judiciary. Then what should be the strategy? What should be the approach of judiciary aspirants? Yes. What should be the approach? The approach is just the same. आपको बैरक्स पढ़नी ही पढ़नी पड़ेगी. और अगर ये 3 साल वाला जो mandatory provision आ जाता है तो it will be more helpful to you. क्योंकि जितना आप प्रैक्टिस करके आएंगे ना चीजें, उतना ही आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. फॉर एग्जांपल आप देख रहे हैं कि क्राइम अगर कोई हो रहा है, अगर आईपीसी का कोई सेक्शन यूज हो रहा है तो कौन सा सेक्शन यूज हो रहा है. इफ यू आर यूजिंग दैट सेक्शन तो फिर आपको उसको याद नहीं करना पड़ेगा कि अच्छा वो इस किडनेपिंग सेक्शन में था या अबडक्शन सेक्शन में था. तब आपको याद नहीं करना पड़ेगा. और जितना ही आपको प्रैक्टिस में चीजें आ जाएंगी और याद नहीं करना पड़ेगा उतना इजी हो जाएगा ये एग्जाम क्रैक करना. दैट इज द थिंग. ओके, क्वेश्चन इज हाउ टू प्रिपेयर फॉर ड्राफ्टिंग एंड जजमेंट राइटिंग फॉर मेंस. ड्राफ्टिंग प्रैक्टिस एक बुक आती है, आई डोंट रिमेंबर द नेम ऑफ द ऑथर बिकॉज मैंने प्रैक्टिस बहुत नहीं किया था. बट आपको सी आप प्रैक्टिस करो उसको, यू राइट दैट एंड यू गेट इट चेक्ड बाय समवन. जब तक आप उसको चेक नहीं करवाओगे ना तो यू विल नॉट गेट टू रियलाइज योर लैक्यूनास इन दैट. जो भी आप जजमेंट राइटिंग करते हैं आप वो करते हैं और उसके लिए आपको ना पर्टिकुलर टाइम डिवोट करना पड़ेगा. आप थोड़ा सा पहले से आप टाइम अपना डिवोट करने लगेंगे इसमें तो यू विल एंड अप राइटिंग गुड जजमेंट एंड ड्राफ्टिंग बेटर जो चार्ज शीट और ये सब आती है. तो इट विल बी वेरी बेनिफिशियल टू यू कि आप प्लेन और WS पहले से ड्राफ्ट करना सीख जाएंगे. तो आपको इसमें थोड़ा सा ही एडवांस अप्रोच लेनी पड़ेगी. और वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट यू गेट इट चेक्ड, क्योंकि सब कुछ आपको बुक में नहीं मिल जाएगा. आपको किसी ना किसी से उसको चेक करवाना पड़ेगा. Is there any page limit in UPPCS? I mean, is there a limited sheet provided for answer writing? Yes, there is no B copy for UPPCS. There is a very limited space, but वो limited space इतना होता है क्या उसको फिल नहीं कर पाएंगे. तो बिकॉज देयर आपको 3 घंटे के स्पैन में आप कितना ही तेज लिख देंगे बट यू वोंट एंड अप कंप्लीटिंग ऑल द शीट्स.
So I would advise that just focus on the content rather than filling the pages. ये कोई यूनिवर्सिटी का एग्जाम नहीं है कि जितना या फिर कोई कॉलेज का एग्जाम नहीं कि जितना आपने पेजेस फिल कर लिया उतने आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे. देयर इज नो गारंटी लाइक दैट. आप जितना कंटेंट लिखेंगे उसमें और जितना अच्छे से कंटेंट लिखेंगे, योर आंसर शुड बी एज प्रिसाइज एंड एज कंसाइज कि वो एग्जामिनर को हिट कर जाए. या दिस इज द राइट थिंग. ठीक है, टाइम नहीं हुआ इसलिए ये पेजेस कंप्लीट नहीं कर पाया, बट द पर्सन नोज द कंटेंट. So just focus on the content rather than filling the, you should focus on the quality rather than the quantity. Okay. Should we prepare for all Hindi speaking states or target any specific state only? What's your take on this? See, you should never target a single state. Never. You should prepare for judiciary as exam as a whole. Or jab bhi koi specific state ke exam aaye, तो आप उसका स्ट्रेटेजाइज इस तरीके से करो कि वो एग्जाम पर क्वालिफाई हो जाए. क्योंकि हर हर स्टेट में जो सिलेबस होता है वो डिफरेंट होता है, पैटर्न होता है वो डिफरेंट होता है, डिविजन ऑफ मार्क्स होता है वो डिफरेंट होता है. तो सी, आप एक कैप्सूल सारे बीमारियों के लिए नहीं खा सकते, ठीक है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वो कैप्सूल आपको फायदा नहीं करेगी. आपको क्या करना है, आपको मैंने इसे बताया स्टार्टिंग में कि नॉलेज नेवर गोज इनटू वेन. आप पढ़ाई करिए ओवरऑल के लिए, बट जब भी कोई पर्टिकुलर स्टेट का एग्जाम है तो स्ट्रेटेजाइज अकॉर्डिंग टू दैट स्टेट. वहां पे पैटर्न उसका देख करके कि वहां पे जीएस में क्या पूछ रहे हैं, मतलब कि दे आर फोकसिंग मोर ऑन इकोनॉमिक्स और दे आर फोकसिंग मोर ऑन हिस्ट्री, और हिस्ट्री में भी मेडिवल हिस्ट्री और एंशियंट हिस्ट्री. उसके बाद वो केस लॉस पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं, रिसेंट फोकस कर रहे हैं कि लैंडमार्क फोकस कर रहे हैं. तो आपको उस पर्टिकुलर स्टेट को स्ट्रेटेजाइज करना पड़ेगा. बट इट डजंट मीन दैट यू हैव टू फोकस ओनली ऑन वन स्टेट फ्रॉम द बिगनिंग. ऐसा नहीं करना है, आपको ओवरऑल पढ़ाई करनी है, ओवरऑल तैयारी करनी है, और जिस भी स्टेट का आए एग्जाम उस स्टेट के लिए पर्टिकुलर स्ट्रेटजी बनानी चाहिए. ओके, हाउ डिड यू प्रिपेयर फॉर इंटरनेशनल लॉ एंड ज्यूरिसप्रूडेंस? हाउ डिड आई प्रिपेयर? आई हैड माय थिंग्स available from the starting. International law में तो ICJ और ये सब आता है, उसमें तो Bail Act important है. और see, jurisprudence is never ending. You should ask Manjari, she is the better answer in this, I guess. तो jurisprudence के लिए she'll guide you much better. और jurisprudence में यार see, you cannot answer all the questions. This is a fact. आप कितना भी पढ़ लो, I don't know if she agrees with me or not. But I couldn't. So you cannot answer all the questions. So देखिए, आप सारे questions का answer नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो basic questions हैं, जो important questions हैं, जो repeated questions हैं, उनका आप answer जरूर कर सकते हैं. And please make sure कि आप वो जो important questions हैं उनको इतनी अच्छी तरीके से prepare करें कि जो भी नए questions, अगर if any new question arises, तो वो question अगर छूट भी जाए तो फर्क ना पड़े. क्योंकि फॉर एग्जाम्पल बेंथ पॉजिटिव स्कूल, इसके वी नो दैट ऑस्टिन इज द फादर ऑफ दिस स्कूल. सो ये क्वेश्चन सबको आता होगा. तो इसका अगर आप ज्यूरिसप्रूडेंस पे फोकस कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं, तो इसका ये मतलब नहीं होना चाहिए कि आप ये बेसिक क्वेश्चन ना कर पाए. आपको बेसिक क्वेश्चन तो करना ही करना है, क्योंकि वो तो सबको आता है. ऑन द टॉप ऑफ इट अगर आपको कोई एडिशनल चीज आती है, वो आपको बाकी लोगों से आगे बढ़ा देगी. लेकिन अगर आप ज्यूरिसप्रूडेंस एज अ होल छोड़ दे रहे हैं कि ये तो बहुत डिफिकल्ट है, ये नहीं हो पाएगा, चाहे कुछ भी हो जाए इसका मैं क्वेश्चन आंसर नहीं कर पाऊंगी, तो वो गलत हो जाएगा. क्यों? क्योंकि बेसिक यहाँ पे एवरीवन नोज द बेसिक. तो आपको अगर आगे निकलना है तो आपको ज्यादा एडवांस पढ़ाई करनी पड़ेगी, लेकिन बेसिक तो आपको आना ही आना चाहिए, सो दैट यू आर इन द रेस, यू आर नॉट आउट ऑफ रेस बिकॉज ऑफ ज्यूरिसप्रूडेंस और इंटरनेशनल लॉ. बाकी तो वो आपकी पढ़ाई पर डिपेंड करता है. मैंने तो परांजपे से पढ़ा था. Yes. तो आपकी पढ़ाई पर डिपेंड करता है कि कैसे क्या करना है, लेकिन बेसिक्स आपके क्लियर होने चाहिए, आपको बेसिक्स याद होने चाहिए. और बेसिक्स आपको बुक से आएगा, प्लस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, प्लस अदर स्टेट्स क्वेश्चन पेपर्स से ही आएगा. ओके, सो आई आल्सो पर्सनली बिलीव दैट यू शुड नो द बेसिक्स आल्सो, बिकॉज़ ज्यूरिसप्रूडेंस एंड इंटरनेशनल लॉ इज ओनली आस्किंग इन प्रीलिम्स.
So we have, and also there is a negative marking. So we are not going to attempt all the 150 questions. So I would refer ki rather study jurisprudence and international law in depth. You should go for the core subjects because that will make your marks fixed. But in jurisprudence, there is, like you also said, that we cannot go to the correct answer all the time, because when there is a case in writing the answer, then that is the other case. But if you have to choose, do the multiple choice, then that is a different thing. So I will also suggest that you just go through the basics and went to the exam. But it's not essential that you have to attempt all the jurisprudence questions. So next question is that if we have to opt a coaching for judiciary, then from which year of law school we should start for it? Which year of law school? It depends, first of all, where you are living. But ab to online ho gayi ye cheeze. So I guess third year se agar aap coaching, if you are serious about judiciary, or agar third year se if you are taking some special classes, कि आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे क्लियर करना है, तो थर्ड ईयर से फिफ्थ ईयर तक 2 साल का टाइम दैट इज मोर देन सफिशिएंट. कि दैट मींस अगर आप फिफ्थ ईयर के बाद जब भी आपकी वैकेंसी आ जाती है, आप इतने प्रिपेयर होने चाहिए कि आप फिफ्थ ईयर खत्म होने के बाद जो भी फर्स्ट वैकेंसी आती है, यू आर एबल टू क्वालिफाई दैट एग्जाम. सो 2 ईयर का टाइम इट इज मोर देन सफिशिएंट. इट इंक्लूड्स बोथ लॉ एज वेल एज जीएस. ऐसा नहीं कि अगर आप इंटर्नशिप नहीं कर रहे हैं तो यू विल प्रूव टू बी अ फेलियर, ऐसा एकदम भी नहीं है. लेकिन हाँ, एक्सपीरियंस, नॉलेज, ये सब कभी आपका वेस्ट नहीं जाता है. यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस कि आप जितना ही ज्यादा एक्सपोज रहेंगे चीजों से, उतना ही आपके लिए ईजी हो जाएगा एग्जाम में. सपोज कोई सेक्शन है, आपने उसको याद किया था, आपको याद नहीं आ रहा है, लेकिन आपने इंटर्नशिप के टाइम पे वो चीजें देखी थी, ठीक है, आपने वो चीजें एक्सपीरियंस की थी, तो वो आपको हेल्प करेगा. फॉर एग्जाम्पल, आपने इंटर्नशिप के टाइम पे आपने ड्राफ्टिंग सीखी थी, तो वो आपको ऑब्वियसली इसमें हेल्प करेगा. बट इट डजंट मीन कि आपने अगर इंटर्नशिप के टाइम पे ड्राफ्टिंग नहीं सीखी थी तो आप ड्राफ्ट कर ही नहीं पाओगे एग्जाम में, ऐसा नहीं है. तो यस, आप इंटर्नशिप करो, आपको वो हेल्पफुल तो होगी ही होगी, बट इट डजंट गारंटी कि अगर आप नहीं करोगे तो इट विल प्रूव टू बी यू नो फेलियर फॉर यू. ओके, सो कैन वी यूज 2 कलर पेंस इन मेंस एग्जाम और 1? सो दैट इज नॉट अ रिस्ट्रिक्शन इन यूपी, आई गेस. इन बिहार देयर, I don't know, I used 1. They say there is not much time for you to change the pens. But yeah, you use 1. You just stick to one pen. For example, if suppose I am writing with a blue pen, and then I am putting the blue pen and I am taking up the black pen and I am writing that with that, then I am keeping it again, or फिर मैं वापस से blue उठा रही हूँ. So it is consuming few seconds. ठीक है, अगर ये 1 मिनट भी suppose आपके 20 नंबर का question है, आपका उसमें 1 मिनट भी इसमें चला जाता है, मतलब कि adding all the few seconds which you took एग्जाम पेंस एक्सचेंज करने में, तो आपके 3-4 मिनट आपके इसी में निकल जाएंगे. अगर आप पूरे एग्जाम का एडिशन करें तो 3-4 मिनट आपके इसी में निकल जाएंगे, और उससे ज्यादा फर्क भी नहीं पड़ेगा. आपको अपने आंसर को ऑर्नामेंटल बनाना है. कैसे? आप उसका भी तरीका होता है. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू रोट सम केस लॉ, ठीक है, आप ब्लू ही यूज कर रहे हो, आप यूजिंग अ मोनो कलर, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप अंडरलाइन दैट केस लॉ, या फिर आप X versus Y करके आप लाइन में नाम लिख करके आप X versus Y करके लिख सकते हैं. यू कैन यूज दैट वे. सबके अलग है, या फिर अगर आपने केस तो लिखा, आप उसको ब्रैकेट कर दिया, या फिर आपने उसको अंडरलाइन कर दिया, तो इससे भी आपके एग्जाम में डिफरेंट आपका आंसर जो है डिफरेंट हो जाता है. बट आई वांट एडवाइज दैट इफ यू आर वेरी गुड एट राइटिंग, इफ यू राइटिंग स्पीड इज इट इज वेरी फास्ट, तब आप भले आप ब्लैक एंड व्हाइट कर लीजिए, बट I want to suggest कि इतना करना चाहिए, because वहाँ पे time बहुत कम होता है और pressure बहुत ज़्यादा होता है, because you have got a span of 3 hours. 3 hours में आपको बहुत सारे questions करने होते हैं, and it is not necessary कि आपको सारे questions आते ही आते हैं. तो आपको हर एक question पे एटलीस्ट 2-3 मिनट सोचने के लिए चाहिए होते हैं, and rest 5-7 minutes आपको उसको लिखने के लिए चाहिए होता है. तो अगर आप
ब्लू ब्लैक करते रह जाएंगे ना, देन यू वोंट हैव मच टाइम कि आप सोच पाए, कि आप उसको लिख पाए. आप एक पेन लीजिए एंड ऑर्नामेंटलाइज योर आंसर इन सच अ वे कि वो एक पेन से भी काम हो जाए. आप अंडरलाइन कर दीजिए उस चीज को, कैसे भी कर दीजिए, बट इट इज नॉट, आप यूज कर सकते हैं, देयर इज नो रिस्ट्रिक्शन इन दैट, बट इट इज नॉट एडवाइजेबल. इट विल कंज्यूम योर टाइम, आपका टाइम उससे जाया होगा, बाकी मना ही तो नहीं है. Okay, now this would be the last question, I guess. If we have to write the difference, so we should write by drawing the line in between or in paragraphs? You should write the answer by drawing a line in between. You can say, agar aap see, there is no set pattern ki sahi kya hai, galat kya hai. What I used to do is, I used to draw a line and write. Lekin agar aap line wise bhi likh rahe hain, then underline the basic difference. Suppose इसमें ये होता है, इसमें ये नहीं होता है, ठीक है, नहीं होता है तो not there में आपको underline that, so that the examiner knows कि ठीक है, हाँ basic difference आपको आता है. तो आपको बस किस तरह आपको बताना है कि हाँ you have the knowledge. तो उसके लिए आप कैसे भी कर सकते हैं, it is your choice. आप इसमें भी ज़्यादा comfortable हो, बस हाँ examiner को पता चल जाए, highlight that, that's it. Means that doesn't make any difference. It won't make any difference. It won't make any difference. Okay. So, ma'am, in the end, what would you like to say all the judiciary aspirants, like some motivating advice? See, in the end, I will just say that this is the COVID time going on. Grab the opportunity. Take, utilize as much time as you can. And abhi vacancy ab aane wali hai. यूपी बिहार एपीओ सब सारी वैकेंसीज अब आने वाली हैं. तो अभी आप अपनी पढ़ाई पे फोकस करते रहिए, अभी बहुत अच्छा टाइम है. जितना फोकस अभी कर लेंगे, जितना लेबर अभी आप दे देंगे, उतना लेबर आपको बाद में कम देना पड़ेगा. जितना एफर्ट आप अभी कर लेंगे, उतना आपको कम बाद में एफर्ट करना पड़ेगा. क्योंकि लास्ट टाइम आते आते क्या होता है ना, प्रेशर इज क्रिएटेड इन आवर माइंड्स. तो प्रेशर में क्या होता है, कई कई लोग कोलैप्स कर जाते हैं प्रेशर में. वो प्रेशर सिचुएशन ना आए, उसके लिए यू नीड टू स्टार्ट फ्रॉम टुडे. आप अभी से स्टार्ट करिए, आप रोज एक आंसर प्रैक्टिस करिए, आप रोज कुछ कोई ना कोई सब्जेक्ट रिवाइज कीजिए. आप 10 सेक्शन रिवाइज कर रहे हैं, बट एटलीस्ट कीप रिवाइजिंग. आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करते रहिए, आप जीएस का पढ़ते रहिए, करंट का पढ़ते रहिए. जस्ट मेक योर सेल्फ बिजी, यू शुड कंज्यूम योर टाइम. आपका सारा टाइम इसी सब चीजों में निकल जाना चाहिए. आप अपना थोड़ा सा अपनी जो आपकी डिस्ट्रैक्शंस होते हैं उनको अभी थोड़ा थोड़ा कम करना शुरू कर देंगे ना, तो फिर आपको आगे चल के बहुत एफर्ट नहीं देना पड़ेगा. सी, कोई भी एग्जाम बिना एफर्ट के नहीं निकलेगा. आप यू नीड टू पुट इन अ लॉट ऑफ एफर्ट्स. आप जितना आपको, क्योंकि देयर इज अ सेट लाइन कि इस लाइन के बाद ऊपर आएंगे आप, इस बार को क्रॉस करेंगे तभी आपको एग्जाम में सिलेक्शन हो पाएगा. तो इट इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, इट इज योर चॉइस कि आप ये जो ये बार है इस तक कितनी जल्दी पहुंचते हैं. आप प्रेशर सिचुएशन अच्छी हैंडल करके तुरंत यहाँ तक पहुंच जाएंगे, इट इज योर चॉइस, इट इज अप टू यू. अगर आपको लगता है कि आप बहुत प्रेशर सिचुएशन हैंडल करने में अच्छे नहीं है, यू जस्ट स्टार्ट फ्रॉम टुडे. अभी कुछ नहीं बिगड़ा, आप अभी से धीमे धीमे. दिस इज सपोज आपको 365 डेज है और आपको 365 किलोमीटर, यू हैव टू रन 365 किलोमीटर. तो कुछ लोग क्या होंगे, एक महीने बाद से दौड़ना शुरू करेंगे तो पहुंच जाएंगे. कुछ लोग क्या करेंगे, 6 महीने बाद से दौड़ना शुरू करेंगे तो पहुंच जाएंगे, डिपेंडिंग अपॉन देयर स्पीड. बट कुछ लोग होगा हर दिन 1 किलोमीटर अगर आप दौड़ेंगे तो एट द 365th डे यू विल रीच योर डेस्टिनेशन एनी हाउ. देयर इज नो फेलियर इन दैट, इट इज बाउंड कि आप पहुंच ही पहुंच जाएंगे. तो इट इज ऑलवेज बेटर टू स्टार्ट अर्ली. बाद में भी आप रियलाइज करते हैं, स्टार्ट करते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है. But it is always better to start early and don't get pressurized कि उसका selection हो गया, मेरा नहीं हो पाया. सबका अपना time होता है, सबका अपना struggle होता है. Everybody has to face challenges. आपके अपने challenges हैं, किसी के अपने challenges हैं. Don't compare yourself with others. बस you should have the never give up attitude. आप you please don't give up. You should never give up. Keep self motivating yourself. तो ऐसे करते रहिए, एवरीबॉडी विल क्वालिफाई. इट इज नॉट अ हर्क्यूलियन टास्क, इट इज नॉट अ वेरी बिग टास्क कि नहीं हो पाएगा, सबसे हो जाएगा. बट कंसिस्टेंसी इज द की.
consistency, disciplined life, revision, that is the key behind all these things. Okay, ma'am. So thank you so much for being with us today. You're literally entitled our evening with your guidance, and this will surely help the aspirants. Now, I hand over the command to Khushi for proposing the vote of thanks. Good evening, everyone. It's my privilege to have been asked to propose a vote of thanks on this occasion. I, on the behalf of entire supporting team of Lawfoyer, intended a very hearty vote of thanks to Soumya ma'am and Manjari ma'am. Thank you very much for sharing your knowledge, findings and opinion with us. A big thank you, ma'am, from all of us to let us know all the important aspects of judiciary. I myself found it very significant for me. I also wish to express my gratitude to Rachit sir and Shivangi ma'am for inviting us renowned guests and providing us with such a valuable supporting event. I may like to express our sincere thanks to ma'am. Surely we all are inspired by your great words. And I cannot thank everyone enough for all the involvement and willingness to take the competition of tasks beyond their comfort zone. We have been fortunate enough to be backed by a team of motivational and educated colleagues of Lawfoyer. Thanks to all of you. Thank you. Thank you, Anjali and team. And thank you, Lawfoyer, for having me with you all. And all the best to all the aspirants who are preparing themselves. Thank you.